तो VI में एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है जो किसी को नहीं पता, लेकिन आप उसी की प्रॉब्लम के लिए आओ। जब भी कोई सिम लेते हो VI का, खास करके एयरटेल में, जियो में अभी तक मैंने ये प्रॉब्लम नहीं देखा, लेकिन VI में ये प्रॉब्लम हो रही है। अब इसमें होता क्या है, चलते चलते अचानक से कुछ मैसेज आता है, ठीक है, फ्लैश मैसेज बोलते हैं उसको, और जो मोबाइल है वो स्क्रीन में एक साउंड का आइकॉन आता है और बीप करके बजता है, ठीक है। इससे एक होता क्या है, सबसे मेन चीज, और ये मैं सिम कार्ड कंपनी वाले को बताना चाहूंगा कि मत रखो ऐसा फीचर जिससे आपके कस्टमर को प्रॉब्लम होती है। प्रॉब्लम बहुत बड़ी होती है। आपको ऐसा लग रहा होगा छोटी प्रॉब्लम है, मैसेज शो करके आप अपना तो कर रहे हो, लेकिन प्रॉब्लम क्या हो रही है यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली चीज, जैसे ये बीप का साउंड आता है, जैसे हम कोई भी एक वीडियो में कॉन्सेंट्रेट करके कोई वीडियो देखते हैं, वहां पर वो वीडियो एक पल के लिए रुक जाता है। उससे क्या, वो जो चीज है हमारी जैसी देखने की चीज, वो वीडियो में जो घुसे रहते हैं हम, वो एकदम से निकल जाते हैं। अब दूसरी चीज, सबसे बड़ी प्रॉब्लम मेरे को जाती है, मैं यूट्यूबर हूं, मैं वीडियो बनाता हूं। अब मेरे पास एक ही फोन है, 10 फोन नहीं है कि भैया मैं ये फोन से भी कर लूं, ये फोन से भी कर लूं, ये भी सिम डाल लूं, ये सब कुछ नहीं। तो यहां पर मेरे पास एक फोन है, मैं एक फोन से शूट करता हूं। जैसे मैं वीडियो शुरू कर दिया, वीडियो शुरू करने के बाद हर 5 से 6 मिनट के बीच में बीप वाला साउंड आता है, VI सिम का जैसे आप लेते हो। तो उससे होता क्या है, मेरा सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि वो जो वीडियो चालू है वो बंद हो जाता है। तो वो बंद होने के बाद फिर से मेरे को पता नहीं रहता, लेकिन मैं पूरा वीडियो में बोल देता हूं, फिर बाद में देखता हूं तो आधा ही वीडियो शूट हुआ यार, ये कौन सी बात हुई। तो यहां पर मेरा पूरा का पूरा लॉस आता है और पूरा का पूरा समय वेस्ट होता है। तो इसको डीएक्टिवेट कैसे करने का, ये जो बीप साउंड है उसको डीएक्टिवेट कैसे करने का बड़ा आसान है। ज्यादातर लोग ये सेटिंग कर लो, वो सेटिंग कर लो, ऐसा कर लो, वैसा कर लो, फलाना कर लो, ढिकाना कर लो, लेकिन मैं आपको सही तरीका बताता हूँ। देखो, जैसे आप कोई भी सिम डालते हो, सिम डालने के बाद वहां पर एक आइकॉन बन जाता है, एक अलग से पॉपअप खुल जाता है। जैसे ऐप आप इंस्टॉल करते हो वैसे सिम कार्ड का भी ऐप जैसा कुछ बन जाता है। जैसे आप मोबाइल की स्क्रीन खोलोगे तो यहाँ पर देखो, मेरा एयरटेल का सिम है तो एयरटेल का यहाँ पर एक शो हो रहा है, और यहाँ पर वोडाफोन आइडिया का सिम है तो वोडाफोन आइडिया का शो हो रहा है। तो यहाँ पर इसको कैसे बंद करने का आपको सिंपल सा तरीका बताता हूँ, सिर्फ 2 सेकंड का काम है। तो सबसे पहले क्या करना, लाइक करना, सब्सक्राइब कर देना, और इंस्टाग्राम में जरूर फॉलो करना, क्योंकि मैं ऐसी ही टिप्स एंड ट्रिक लाता हूँ। तो यहाँ पर जैसे मेरा वोडाफोन आइडिया का सिम है, इस पे गया। अब जाने के बाद यहाँ पर कुछ ऐसे इतने सारे ऑप्शन खुल गए। तो यहाँ पर फ्लैश करके एक ऑप्शन है, उस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर एक्टिवेट का ऑप्शन दिया है, एक्टिवेट में क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद इसको डीएक्टिवेट करना है। फिर उसके बाद रिवर्स आना है। रिवर्स आने के बाद यहाँ पर ऑडियो का ऑप्शन दिया है, ऑडियो अलर्ट का ऑप्शन दिया है, इस पे क्लिक करना है, फिर से इसको डीएक्टिवेट कर देना है। अब होगा क्या, जैसे भी ये मैसेज आते हैं, फ्लैश मैसेज बोलते हैं जिसको, यहाँ पर बीप का साउंड नहीं बचेगा, और साथ ही सबसे बड़ी जो दिक्कत, जो वीडियो बंद होता था 5-5, 6-6 मिनट में, तो ये नहीं होगा। तो यहाँ से परमानेंट बंद हो जाएगा। वो जैसी मैसेज आता है फ्लैश मैसेज, ये बीप का साउंड नहीं बजेगा, लेकिन वो मैसेज आ जाएगा। अब यहाँ पर मैं मोबाइल कंपनी वालों को ये एक बात बता देना चाहता हूँ, देखो एयरटेल में ये चीज नहीं है, जियो में भी ये चीज नहीं है। आपने क्यों रखा हो, आपका सिम बहुत अच्छा है, स्पीड में के मामले में बहुत अच्छा है, और साथ ही नेटवर्क भी अच्छा है। अभी कुछ कुछ जगहों तो नेटवर्क, हर सिम का प्रॉब्लम रहता है, नेटवर्क नहीं आता है। जियो की बात अलग है, जियो का तो हर जगह नेटवर्क है। लेकिन एयरटेल और वोडाफोन आइडिया, तो वोडाफोन आइडिया में दोनों यूज करता हूँ, जियो यूज क्यों नहीं करता हूँ, क्योंकि इसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम नेट का है, ठीक है। जियो में इसमें आपको ये जो बीप वाला साउंड है पहले से स्टार्टिंग में नहीं दे देना है, हर कस्टमर को नहीं देना है। मैसेज भेजना है भेजो, लेकिन ये बीप का साउंड नहीं बजना चाहिए, इससे मेरे वीडियो नहीं बनते हैं, और मैं जो भी स्क्रिप्ट लिखता हूँ उसमें मेरे को प्रॉब्लम आ जाती है, फिर से रीटेक करना पड़ता है। तो ऐसी वीडियो के लिए क्या करना है, सब्सक्राइब करके जुड़ जाना है, और ज़्यादा कुछ नहीं करना है। तो मिलता हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।